Hi guys, I hope all of you are doing well. Welcome or welcome back to Sketch School of Art and Creativity. So in today's video, we are going to cover a very important topic that is going to be history of Indian architecture. Now, history of Indian architecture is a very important topic when it comes to NATA 2023 examination. Even for JEE BArch 2023, it is a very important topic. But I'm saying NATA 2023 because in NATA 2022, that is the last year paper, a huge chunk of paper was actually from history of Indian architecture. So a lot of buildings came from Indian architecture, lot of things came regarding that. So Buddhist architecture se bahut sare questions aaye the, questions on stupas, lot of plan based questions were also there ki bhai garbhagriha aa gaya, you know, the North Indian temple architecture, the terms of that. So bahut sare aise bacche the jinke ye questions wrong hue hain because students don't know how to study these things in depth, because history of Indian architecture is such a vast topic. Agar aap ek book kharidte ho ya internet pe bhi isko padhte ho, then you will get lost in these topics because these are so big topics, so intricate topics to study, right? So bahut important ho jata hai that aap bahut precise tarike se in topics ki preparation karo. And you don't have to study everything from these topics or every particular building. There are some very important buildings which you have to go through, because actually this is true for every topic. Even if you're talking about famous buildings, famous architects, you will get a lot of famous buildings and a lot of famous architects on internet, but not all those आर इम्पॉर्टेंट, राइट? तो यू ऑलरेडी नो, जिन्होंने भी डेमो क्लासेस पहले अटेंड की हैं हमारी, या फिर आप अगर हमारी वीडियोज़ को रेगुलरली देखते हो तो आपको ये बात पहले से ही पता होगी दैट द PDF विच वी हैड प्रोवाइडेड फॉर फेमस बिल्डिंग्स एंड फेमस आर्किटेक्ट्स, ऑल द क्वेश्चंस इन द JEE 2023 examinations वर एक्चुअली फ्रॉम दैट 30-40 पेज का PDF ओनली. तो सिर्फ 30-40 ही ऐसे बिल्डिंग्स हैं एंड आर्किटेक्ट्स तो कमी है, ओनली 10 to 15 आर्किटेक्ट्स आर देयर हु आर इम्पॉर्टेंट, एंड ऑन दोज आर्किटेक्ट एंड दोज बिल्डिंग्स ओनली द क्वेश्चंस विल कम. सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू टू अंडरस्टैंड दैट वॉट एक्चुअली इज इम्पॉर्टेंट, वेयर एक्चुअली टू गिव टाइम एंड वेयर नॉट टू गिव टाइम, बिकॉज यू डोंट हैव एन एंडलेस अमाउंट ऑफ टाइम, यू हैव अ वेरी लिमिटेड अमाउंट ऑफ टाइम, एंड इफ यू वेस्ट योर टाइम इन स्टडिंग एवरीथिंग, यू गोइंग टू रन आउट ऑफ टाइम एंड इवेंचुअली दैट वुड नॉट बी गुड फॉर यू. सो दैट इज वाई लेट मी एक्सप्लेन यू दैट हाउ टू प्रिपेयर फॉर हिस्ट्री ऑफ इंडियन आर्किटेक्चर टॉपिक्स. सो वी आर गोइंग टू गो थ्रू ऑल द टॉपिक्स वन बाय वन, ठीक है? हम सारे टॉपिक्स को देखेंगे और सबके बारे में थोड़ा थोड़ा समझेंगे, बिकॉज इन डिटेल एक वीडियो में पॉसिबल नहीं है. सो वी आर क्विकली गोना गो थ्रू, एक ब्रश अप करेंगे सारे टॉपिक्स पे एंड देन सम इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस एज वेल. सो आई होप दैट यू आर वेरी एक्साइटेड. जो ये वीडियो एंड तक देखेगा वो ज़रूर कुछ ना कुछ सीख के तो 100% जाएगा. तो डोंट बिकम लेजी, वॉच द फुल वीडियो टिल द एंड to learn something new. Okay, so without much introduction, let us get started. I'm going to share the screen and now you're going to see all the important topics. ठीक है, तो history of Indian architecture में भी बहुत सारे topics हैं जो आपको सारे cover नहीं करने हैं. So basically guys, I hope that you can see the screen. This is our LMS platform and you can see history of Indian architecture. So actually this is a huge study material which we provide. This is a e-study material which we provide to all our students. It's a part of our course. And first is history of Indian architecture, जो हम आज cover करने वाले हैं. Now for every topic we are giving you e-books. Now these e-books are not your regular e-books जिसमें सारे text लिखे होते हैं, एक दो images हैं. These are actually image-based and point-based e-books. Because NATA and JEE is not a subjective examination ना, इसमें आपको लिखना नहीं है. NATA JEE में MCQs आएंगे, PCQs आएंगे, आइडेंटिफिकेशन क्वेश्चंस विल कम, ऑल दोज थिंग्स कम. सो यू हैव टू प्रिपेयर इन दैट वे ओनली वेरी स्मार्टली. पॉइंटर्स एंड इमेजेस, पॉइंटर्स एंड इमेजेस, उसको याद करते जाओ. कट शॉर्ट एंड प्रिसाइज, दीज थिंग्स आर द की टू स्कोर टॉप मार्क्स, एंड दैट इज वाई एवरी ईयर द टॉपर्स आर ऑलवेज फ्रॉम SSAC. ओके, सो नाउ लेट अस टॉक अबाउट इंडस वैली सिविलाइजेशन, बिकॉज दैट इज आवर फर्स्ट टॉपिक ऑफ इंडियन आर्किटेक्चर. नाउ इंडस वैली सिविलाइजेशन इज वन ऑफ द ओल्डेस्ट सिविलाइजेशंस इन द वर्ल्ड. ओके, सो वर्ल्ड में सबसे ओल्डेस्ट जो है वो हमारा मेसोपोटेमियन आर्किटेक्चर है. तो मेसोपोटेमियन आर्किटेक्चर, इजिप्शियन आर्किटेक्चर, इंडस वैली सिविलाइजेशन,
and Chinese architecture. These four existed at almost the same time. तो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे है but almost ये सारे ही एक time पे exist करते थे which is going to be the most ancient style of architecture. Now इससे पहले एक और architecture आता है which is the prehistoric architecture. तो वो हम अभी cover नहीं कर रहे हैं because उसमें कुछ ज़्यादा buildings नहीं है but I hope if you have gone through the previous year papers you might have seen a Stonehenge का question. So that those things are from prehistoric architecture, जब लोग caves में रहते थे और उनके पास कुछ technology नहीं थी तो वो लोग caves में mud houses में pit houses they used to make all those things. They used to make their houses from bones of animals and skin of animals. So that is why that is a completely different thing. But उसके बाद जो इंडिया के अराउंड में हम पढ़ रहे हैं दैट इज़ द इंडस वैली सिविलाइजेशन एंड दिस सिविलाइजेशन इज़ द मोस्ट एस्टॉनिशिंग सिविलाइजेशन विच आई वुड से क्योंकि ये इतना अमेजिंग था. देखो पहले क्या होता था ना अगर हम इसके इंट्रोडक्शन के बारे में थोड़ा सा पढ़े तो एवरी सिविलाइजेशन वॉज सिचुएटेड अलॉन्ग विद सम रिवर बिकॉज रिवर के अराउंड का जो एरिया होता है वो काफ़ी फर्टाइल होता है सो क्रॉप्स वर ईजिली एबल टू ग्रो देयर इवन रिवर प्रोवाइडेड वाटर ऑफकोर्स विच इज़ एसेंशियल फॉर ह्यूमन्स एंड दे ऑल्सो प्रोवाइडेड इट ऑल्सो प्रोवाइडेड फिशेज एंड यू नो द सी फूड बेसिकली तो खाने की और पीने की प्रॉब्लम नहीं होती थी विच इज़ द बेसिक नेसेसिटी ऑफ सर्वाइवल एंड दैट इज़ वाई रिवर्स के अराउंड ही ये सिविलाइजेशंस इस्टेब्लिश होते थे. नाउ इफ़ यू टॉक अबाउट वेरी एंशियंट टाइम की अगर हम बात करें तो ज़्यादातर जो एंशियंट टाइम की बिल्डिंग्स हैं इफ़ यू टॉक अबाउट इजिप्शियन आर्किटेक्चर मेसोपोटेमियन आर्किटेक्चर और दोस आर्किटेक्चर्स तो एवरी बिल्डिंग लाइक पिरामिड्स आर टूम्स बेसिकली. और अगर हम अभी भी हिस्ट्री में आप इंडिया की भी बात करो तो आपको लाल किला दिखेगा ताजमहल दिखेगा वॉट आर सम आर फोर्ट्स सम आर टूम्स सो इट इज़ मोस्टली इधर पावर बेस्ड और रिलीजियस बेस्ड बिल्डिंग्स. जो एक घर का जो पार्ट है या एक प्रॉपर सिविलाइजेशन रेसिडेंशियल वाला दैट कॉन्सेप्ट एक्चुअली स्टार्टेड वेरी लेट. पहले की जितनी बिल्डिंग होती थी इधर इट वॉज यू नो मोन्यूमेंटल बिल्डिंग्स और इट वॉज लाइक टूम्स एंड यू नो ऑल दोज रिलीजियस बिल्डिंग्स टेम्पल्स बेसिलिकास चर्चेज. तो इंडस वैली सिविलाइजेशन इतना पुराना था और इनके लोग इतने ज़्यादा एडवांस थे दैट इट इज़ ऑलमोस्ट अनबिलीवेबल एंड इट इज़ वेरी शॉकिंग टू बिलीव दैट. सो इट वॉज कंसिडर्ड द फर्स्ट एवर अर्बन सिविलाइजेशन एज यू कैन सी ओवर योर. ठीक है ये सारे पॉइंट्स आपको पढ़ के जाने हैं बिकॉज एवरी थिंग विल बी इम्पॉर्टेंट फॉर एग्जामिनेशन. ठीक है टाउन्स डेवलप ड्यूरिंग एट दैट टाइम वो वेल प्लान्ड एंड वेल एग्जीक्यूटेड सो प्लान्ड सिटीज टिल डेट डोंट एग्जिस्ट इन इंडिया ऑल्सो. तो इंडिया में भी बहुत ही कम सिटीज ऐसी हैं जो प्लान्ड हैं. तो इंडस वैली वॉज अ प्लान्ड सिटी इट डिडंट हैव एनी काइंड ऑफ रिलीजियस बिल्डिंग्स इट वॉज ऑल बेस्ड ऑन द बेसिक ह्यूमन नेसेसिटीज कि एक ह्यूमन को कैसे या जो लोग वहाँ रहते थे उनका लाइफ स्टाइल के ऊपर बेस्ड था एंड दैट वॉज वेरी एस्टॉनिशिंग because we are talking about a very old civilization. We're talking about 3300 BC which is so old, right? It like 11,000 mein prehistoric chal raha tha and 3300 saal before Christ ki hum baat kar rahe hain. Now we are in AD which is 21st century AD. To hum log almost 5000 से भी ज़्यादा साल की बात कर रहे हैं कि इतना पुराना है और इतना डेवलप था. तो द पीपल ऑफ दैट टाइम वर सो इंटेलिजेंट एंड इफ इट हैड कैरी फॉरवर्डेड तो शायद आज इंडिया एक लीडिंग नेशन होता इन टर्म्स ऑफ आर्किटेक्चर. बट क्योंकि सैडली इट गॉट फ्लडेड एंड देन सब कुछ इनका चला गया जो भी इन्होंने सोचा था प्लान किया था एंड वेरी रिसेंटली इट वॉज फाउंड आउट. तो एक रेलवे स्टेशन का एक्सकेवेशन हो रहा था तो उसके अंदर से काफ़ी ब्रिक्स निकले और तब कुछ अलग टाइप के ब्रिक्स निकले तो लोगों ने सोचा कि व्हाट इज़ दिस थिंग एंड लेट्स एक्सकेवेट मोर एंड फाइंड आउट. तो पूरा का पूरा एक सिटी निकला अंडरग्राउंड जो हो चुका था दैट वाज इंडस वैली सिविलाइजेशन. ओके दे यूज्ड बेक्ड ब्रिक्स एंड दे हैड टू और मोर स्टोरीज ऑफ दैट टाइम. तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो लोग उस टाइम से बेक्ड ब्रिक्स यूज़ कर रहे थे. ब्रिक्स आर टिल डेट बीइंग यूज्ड in our culture as well.
So it's very important. The important sites are Harappa, Mohenjo-daro, Lothal. These are the most important sites. Lothal is still in India, but other important sites are now in Pakistan. Okay, which is Harappa and Mohenjo-daro. I think aap logon ne wo movie bhi dekhi hogi, so you might have a little bit of idea about Indus Valley civilization. Their planning was a grid layout planning, and wo isi mein sare ke sare apne plan unhone kara tha, aur unka jo main motive tha, that was the main USP of this Indus Valley civilization was actually the drainage system. कि उनका ड्रेनेज सिस्टम इतना प्लान्ड और इतना अच्छा था दैट इवन इन टुडेज टाइम इन सम पार्ट्स ऑफ इंडिया एंड पाकिस्तान एज वेल इतना अच्छा ड्रेनेज सिस्टम आज भी नहीं है कुछ जगहों पे. दैट वाज सो गुड. सो देयर प्लानिंग, देयर ड्रेनेज सिस्टम, दीज वर द टू इम्पॉर्टेंट थिंग्स, और दीज आर द टू इम्पॉर्टेंट थिंग्स फॉर इंडस वैली सिविलाइजेशन विच माइट कम इन द एग्जामिनेशन. द स्ट्रीट्स वर वेरी नैरो, क्योंकि आप देख सकते हो ना कैसे ग्रिड प्लान, जैसे ग्रिड प्लान क्या होता है कि एक ग्रिड बना के जो बीच के लाइंस है वहाँ पे रोड्स बना दिए और बीच की जगहों पे बिल्डिंग्स बना दिए, कुछ भी प्लान कर दिया. तो दैट इज़ द ग्रिड प्लानिंग. ओके, सो दे हैड दिस काइंड ऑफ अ ग्रिड प्लानिंग विच यू कैन सी फ्रॉम द एरियल व्यू पिक्चर. ओके, द स्ट्रीट्स वर नैरो कंपेयर टू टुडेज टाइम स्ट्रीट्स, बिकॉज ऑफकोर्स उस टाइम पे गाड़ियाँ बड़ी बड़ी तो नहीं चलती थी, तो दैट इज़ वाई द स्ट्रीट्स वर कैप्ट नैरो. ओके, इफ यू टॉक अबाउट द हाउसेज वर टू स्टोरीड, एंड वहाँ पे बहुत सारे ब्रिक्स के हाउसेज थे, ऐसे रूम्स बनाते थे. और यू वॉन्ट बिलीव, बट हम लोग वेस्टर्न टॉयलेट्स बोलते हैं, यू नो कि वेस्टर्न वाटर क्लॉजेट बोलते हैं ना, तो एक्चुअली में फ्रॉम इंडस वैली सिविलाइजेशन यू कैन सी इन दिस इमेज ओवर हियर, यू कैन सी द टॉयलेट ओवर हियर. Right, so at that time it is not actually Western. It was invented from Indus Valley civilization, these kind of water closets, and वो लोग use करते थे. तो ये जो Western water closet concept, that is actually untrue, because it was there in Indus Valley civilization, which was the oldest civilization of the world. दो स्टोरी के बिल्डिंग होते थे, कोर्टयार्ड भी वो बनाते थे, देयर वर वेल्स. तो दिस काइंड ऑफ रेसिडेंशियल प्लानिंग विथ ग्रिड प्लान सिटीज, टू स्टोरी हाउसेज एंड मड ब्रिक्स वॉज यूज, ये सारी चीज़ें इसकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं जो कि एग्जामिनेशन में आ सकती हैं. इसके अलावा जो मैंने तुम्हें सब कुछ बताई दिया, लेट्स नॉट मूव थ्रू द एंटायर पीपीटी, बट आई नो यू गेट अ जिस्ट ऑफ इट दैट हाउ टू स्टडी फॉर इट. इसमें ग्रेट बाथ भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, तो वो भी आपको कवर करना है, द ग्रेट पाथ. ओके, तो इफ यू वांट टू सी दिस एंटायर पीडीएफ एंड इफ यू वांट टू गो थ्रू इट, देन यू कैन व्हाट्सएप अस ऑन द नंबर विच माइट बी विजिबल टू यू ऑन द स्क्रीन. तो आप वहां पे व्हाट्सएप करके और इस पीडीएफ को परचेज करने के लिए बोल सकते हो. अदरवाइज आई विल ऑल्सो शो यू हाउ टू गेट दीज पीडीएफ्स, बट द मेन मोटिव्स आर नॉट दीज पीडीएफ्स, बिकॉज जब हम क्लास में आते हैं और जब हम बात करते हैं ना, तो इट्स नॉट अबाउट व्हाट्स रिटन ओवर हियर, इट्स अबाउट व्हाट वी डिस्कस एंड व्हाट एक्स्ट्रा नॉलेज यू आर गेटिंग. उसमें से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं. यूजुअली जो हम बोलते हैं क्लास में, उनमें से भी क्वेश्चंस आते हैं. तो लाइव क्लासेस अल्टीमेटली आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर नाटा प्रिपरेशन. इट इज़ नॉट वेरी मच फीजिबल फॉर यू गाइज टू प्रिपेयर ऑन योर ओन, क्योंकि ये इतना वास्ट है दैट पीपल हु आर फ्रॉम आर्किटेक्चर बैकग्राउंड नो कि क्या इंपॉर्टेंट है, बट तुम लोगों को शायद ना पता हो, बिकॉज ये स्कूल का सिलेबस का पार्ट नहीं है. एंड दैट इज़ वाई नाटा एंट्रेंस एग्जामिनेशन इज़ वेरी डिफिकल्ट टू प्रिपेयर दैन अदर एंट्रेंस एग्जामिनेशन, बिकॉज अदर एंट्रेंस में ऑलमोस्ट स्कूल का ही सिलेबस आता है, नाटा में स्कूल में कोई सिलेबस नहीं आता. तो इस वजह से प्रिपरेशन बड़ी मुश्किल हो जाती है. ठीक है, एनी वेज लेट्स कंटिन्यू विथ आर बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर टॉपिक. नाउ इन बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर, यू नो दिस इज द टाइम लाइन. तो सबसे पहले इंडस वैली आया, फिर वैदिक पीरियड आया. वैदिक पीरियड इज नॉट दैट इंपॉर्टेंट, दैट्स वाई वी आर नॉट कवरिंग इट इन दिस वीडियो. देन बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर, जैन आर्किटेक्चर, हिंदू, इंडो इस्लामिक एंड कोलोनियल. नाउ इफ आई वुड हैव टू से द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग्स, देन इट्स इंडस वैली, बुद्धिस्ट, हिंदू एंड इंडो इस्लामिक. ये चार बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो आपको करके जाने हैं. नाउ इन बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर अगेन यू कैन सी दैट देर वर टू टाइप्स ऑफ बिल्डिंग्स, वन वॉज स्ट्रक्चरल एंड वन वॉज नॉन स्ट्रक्चरल विच वॉज रॉक कट. तो पहले के टाइम में ना, अब क्योंकि इंडस वैली फ्लड हो गया, सब कुछ चला गया, तो जितना उनका नॉलेज था वो उनके साथ ही चला गया इन द फ्लड. नाउ बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर केम
with a very different kind of a mindset. So again, it was a very religious based architecture, religion based architecture, which is Buddhism, and it was it was flourished by एम्परर अशोका. तो आपने देखा भी होगा अशोका के ऊपर काफ़ी सारे डॉक्यूमेंट्रीज हैं, सीरियल्स भी आते हैं, टीवी सीरियल्स. तो अशोका इज़ वॉज बेसिकली एन एम्परर, एंड उसने उनका जब यही बोला जाता है, वैसे एग्जैक्ट तो किसी को नहीं पता, बट बोला यही जाता है कि एक फाइट हुई थी द कलिंगा वॉर विच हैपेंड. तो इन दैट वॉर व्हेन ही सॉ अ लॉट ऑफ ब्लडशेड, then he decided to follow the path of Buddhism and non-violence, and then he started following Buddhism, and then जब उनको इतना अच्छा लगा, वो इतना ज़्यादा उसमें इमर्ज हो गए, then he started making those buildings of Buddhism, making the pillar. So you know Ashoka pillar, which is still the emblem of India. So that is very important. Okay, तो जो उनके स्ट्रक्चर थे उस टाइम के, द स्तूपा विच वॉज देयर, द अशोकन पिलर, वेरी इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर्स. एंड इसमें से ही क्वेश्चन आता है, सांची स्तूपा इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. ओके, एंड रॉक कट पे भी इसमें बहुत सारे इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, बिकॉज जो अजंता एंड एलोरा केव्स आते थे, तो अजंता केव्स में बहुत सारे केव्स ऐसे हैं विच इज़ फ्रॉम बुद्धिस्ट आर्किटेक्चर, राइट. तो दोज आर द रॉक कट, बिकॉज जो रॉक को कट करके बनाया है, दैट इज़ द नॉन स्ट्रक्चरल. एंड स्ट्रक्चरल इज जो कि ब्लॉक बाय ब्लॉक स्टोन्स वगैरह से बनाया है, दैट. तो दो टाइप के हैं इसमें, ठीक है. इंट्रोडक्शन मैंने आपको दे ही दिया है. तो इट वॉज नो फ्लरिश्ड बाय इंडियन एम्परर अशोका, ठीक है. ही नॉट ओनली एस्टैब्लिश्ड बुद्धिज्म एज अ स्टेट रिलीजन ऑफ हिज लार्ज मगध एम्पायर, बट ऑल्सो फॉर द आर्किटेक्चुरल मॉन्यूमेंट्स टू स्प्रेड बुद्धिज्म इन डिफरेंट प्लेसेस. सो ही एक्चुअली यू नो मेड दोज डिफरेंट काइंड ऑफ आर्किटेक्चुरल मॉन्यूमेंट्स एंड स्प्रेड द idea of Buddhism towards everybody. And then you have the major features, which are the most important features jo aaj aapko note down karna hai aur isko yaad karna hai. The four major important features are pillars, stupa, chaityas and viharas. ये चार ही हैं, इसके अलावा कुछ आएगा ही नहीं. तो मैं आपको एक बहुत ब्रीफ वे में बता देती हूँ कि ये चार क्या हैं. पिलर्स वर बेसिकली यू नो पिलर्स तो पिलर्स हैं, दैट वॉज क्रिएटिंग अ मार्क ऑफ बुद्धिज्म इन एवरीबडीज माइंड, नॉट वेरी डिफिकल्ट टू मेक एंड वेरी इम्पैक्टफुल. ओके, देन स्तूपा वॉज बेसिकली अ थिंग विच वॉज मतलब कह सकते हैं कि वो जो रिलिक्स होते थे, रिलिक्स ऑफ मॉन्क्स, रिलिक्स मीन्स द रिमेन्स, एनी काइंड ऑफ बिलोंगिंग हो सकती है, एनी काइंड ऑफ थिंग्स आर नोन एज द रिलिक्स. सो पीपल हु यूज टू फॉलो बुद्धिज्म, द मॉन्क्स ऑफ दैट टाइम, उनके जो रिमेन्स होते थे, रिलिक्स होते थे, दैट वॉज स्टोर्ड इन साइड दिस स्तूपा एंड इट वॉज वर्शिप्ड बेसिकली. तो स्तूपा इज एक्चुअली लाइक अ वर्शिपिंग प्लेस, लाइक वी हैव टेम्पल्स, चर्चेज. सो हेंस इन बुद्धिज्म इट इज स्तूपाज. ओके, स्तूपा के काफ़ी सारे एलिवेटेड फॉर्म्स भी हैं विच इवॉल्व थ्रू आउट द टाइम. तो स्तूपा ओनली इवॉल्व इन पगोडाज. आपने चाइनीज पगोडा देखा होगा, यू नो चाइना में जो होता है ना, ऐसे अलग टाइप के टेंपल वाली बिल्डिंग्स होती है, माइट हैव सीन इन स्पाइडरमैन एंड और ऐसे बहुत सारे मूवीज में आती हैं, तो उस पगोडाज एंड यू नो. तो इट इज़ एक्चुअली अ इवोल्यूशन ऑफ स्तूपा ओनली. ओके, नाउ चैत्यास की अगर हम बात करें तो चैत्या क्यों बनाया गया था. नाउ दीज आर ऑल द इम्पॉर्टेंट फीचर, ये सभी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बट मैं अभी आपको एक मेन आइडिया दे रही हूँ, आई एम नॉट गोइंग टू एवरी थिंग. तो चैत्यास जो बनाए जाते थे, वो बनाए जाते थे अलॉन्ग विद स्तूपा. सो यू कैन सी दिस इमेज ओवर हियर, हियर यू हैव द स्तूपा एंड देन अनदर स्ट्रक्चर अराउंड स्तूपा वॉज मेड, लाइक अ यू शेप स्ट्रक्चर विच इज एक्चुअली द चैत्या हॉल. वाई इट वॉज मेड? टू अकोमोडेट पीपल हु केम टू वर्शिप इन द स्तूपा. ठीक है, तो अभी स्तूपा था बस, लेकिन उसमें जो वर्शिप करने लोग आते थे, वो बारिश में होते थे खड़े, वेदर कंडीशंस होते थे. तो टू अकोमोडेट दोज पीपल, देयर वाज अ सर्टन डिज़ाइन गिवन टू द स्तूपा. सो यू शुड नो व्हाट इज कोलोनेड, व्हाट इज वॉल्टेड हॉल, व्हाट इज एन आइल, एंड ऑल दीज थिंग्स विल बी टॉट टू यू इन क्लास, बिकॉज दीज आर इंट्रिकेट टर्म्स. ठीक है, तो डिवोटीज के लिए स्तूपा था, देयर वॉज अ नीड फॉर स्ट्रक्चर टू हाउस द डिवोटीज, हेंस चैत्यास वर मेड. एंड नाउ द मॉन्क्स एंड the people who came to be there at the stupa for a long period of time, jo monks hote the unke paas wo jagah jagah jaate rehte the, they used to travel everywhere, so they didn't have a place to stay, so that is why viharas were made. So they were just like a hotel, theek hai, jahan pe monks rehte the who
came for. So this is the entire concept of Buddhist architecture. There are many buildings who are important in this particular thing. तो वो भी आपको पढ़ना पड़ेगा. Now again, let's not go, but I hope that you have understood the idea. Now came the Chalukyan architecture, the late Chalukyan Hoysala architecture, बहुत important है. तो इसमें again आप बस इतना समझ लो, this has been made by architects, that is why this PPT, all these PPTs have a great clarity in them, because ये ऐसा ही नहीं है बस, बहुत सोच समझ के precise तरीके से बनाई हुई सारी presentations हैं, इसके बाहर से कुछ नहीं आता examination में, ठीक है. Early Chalukyan architecture में दो तरीके, again, rock cut and structural. Now guess what, we have already studied in Buddhist architecture, same in this one also. So again, I have written all the important structures एक बार, ताकि तुमको दिमाग में थोड़ा याद हो जाए कि if you talk about rock cut architecture from Chalukyan architecture, it is the Badami caves, the Kailashnath temple in Ellora, the Elephanta caves. Structural में Durga temple, Aihole and Lath Khan temple. Now there are many buildings which you have to you will get on internet. बहुत सारे buildings मिलेंगे in architecture से, but यही वो buildings हैं जो exam में आएंगे, because architect को पता होता है कि कौन से buildings हैं जो सबसे important है, and trust me वही exam में आते हैं, ठीक है. So precise होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है. अगेन कैलाशनाथ टेम्पल की बात करें, तो हर टेम्पल का अपना एक अलग अंदाज है, अलग एक उसमें स्पेशलिटी है. एंड फॉर कैलाशनाथ टेम्पल इट इज़ सेड दैट इट हैज़ बिन मेड ऊपर से नीचे तक कट करके बनाया हुआ है. तो यूजुअली आप कोई बिल्डिंग बनाते दैट इज़ मेड फ्रॉम बिलो टू अबव, राइट, नीचे से बनाना शुरू करते हैं, कार्व करना और फिर ऊपर जाते हैं. बट कैलाशनाथ टेम्पल हैज़ बिन मेड carved from top to bottom, and that's the huge thing, and not even till date anybody, any artisan, any karigar, anyone cannot make Kailashnath temple again. It is so difficult and so technical. Okay, so this is the special part, and aise hi har mein hai. To aap classes mein jab aate ho to aap isko thoda समझते हो, उस पर डिस्कशन करते हैं, उस पर वीडियो देखते हैं, उसके बारे में उसको लर्न करते हैं सारी चीज़ों को, तो एग्ज़ाम तक वो याद रहता है. तो पर्पस क्लासेस का बस ये नहीं है कि समझना, पर्पस क्लासेस का होता है चीज़ों को याद रखना एग्ज़ाम तक, और दोबारा टाइम ना निकालना पड़े आपको रिविजन का भी, एंड दैट्स हाउ यू विल सेव अ लॉट ऑफ टाइम एंड यू विल स्कोर ऑल्सो मच बेटर. इन नगाड़ा स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर अगेन बहुत इंपॉर्टेंट है, और इससे मैं तुम्हें पता ही, इससे क्वेश्चन भी आया था. तो नगाड़ा स्टाइल में तीन ही इंपॉर्टेंट हैं, उड़ीसा, खाजुराहो एंड सोलांकी. तो ये अलग अलग जगह पे नगाड़ा स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर है, विच इज़ द नॉर्थ इंडियन टेम्पल आर्किटेक्चर. ओके, एंड इसमें से ओडिशा में भी तीन ही इंपॉर्टेंट है, द लिंगराज टेम्पल एट भुवनेश्वर, द जगन्नाथ टेम्पल एट पुरी एंड द सन टेम्पल एट कोणार्क. तो दिस केम इन द एग्जामिनेशन दैट वेयर इज द कोणार्क टेम्पल, विच इज ऑफ कोर्स इन ओडिशा, एंड दैट वॉज द आंसर विच जस्ट केम इन द जे एग्जामिनेशन. तो आप देख रहे हो कि किस तरीके से आपको पढ़ना पड़ता है ये सारी चीज़ें. तो आप कट शॉर्ट में पढ़ो, दो दो तीन तीन टेम्पल्स हैं बस, याद रखो, दैट्स इट, ठीक है. सिमिलर फॉर द्रविडियन ऑल्सो, द्रविडियन इज द साउथ इंडियन आर्किटेक्चर. तो इसमें अगेन आपका जो है, अगेन इसमें बहुत सारी टर्मिनोलॉजीज हैं जो थोड़ी डिफरेंट हैं, बट ऑलमोस्ट सेम है. तो क्लास में आपको सब कुछ समझना पड़ेगा पहले अबाउट द प्लानिंग ऑफ इट, कि ये प्लान में क्या क्या लिखा हुआ है. व्हाट इज़ अ गर्भागृह, व्हाट इज़ अ कोलोनेट, व्हाट इज़ अ हाइपोस्टाइल हॉल, व्हाट इज़ अ नंदी हॉल, व्हाट इज़ अ गोपुरा, व्हाट इज़ अ गोपुराम, ऑल दोज थिंग्स, ठीक है. और उसके बाद आपको डिफरेंस भी याद करना पड़ेगा, दैट वट इज़ द डिफरेंस. तो नगाड़ा स्टाइल जो नॉर्थ इंडिया के टेम्पल्स हैं उसमें पिलर्स होते हैं, साउथ इंडिया के टेम्पल में पिलर्स नहीं होते हैं. नॉर्थ इंडियन में, साउथ इंडियन में पिलर्स आर वेरी प्रोमिनेंट. ओके, गोपुराम होता है नॉर्थ इंडियन में, गोपुराम होता है साउथ इंडियन में, गोपुराम नहीं होता है नॉर्थ इंडियन में. सो दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट थिंग्स विच यू हैव टू नो, बिकॉज प्लान बेस्ड बहुत क्वेश्चन आ जाते हैं कि ये प्लान है, ये कौन से आर्किटेक्चर का प्लान है, ये कहाँ का है. तो ये साउथ इंडियन का है बिकॉज इसमें गोपुरा है. ओके, सो दीज थिंग्स यू हैव टू अंडरस्टैंड इन द क्लास एज वेल. ओके, नाउ यू आर गोना हैव अनदर थिंग विच इज़ आवर लास्ट टॉपिक विच इज़ इंडो इस्लामिक. तो एवरीबॉडी नोज इसमें ताजमहल है. इसमें आपको एक हायरार्की पहले पढ़नी पड़ेगी कि कैसे होता है
इंडो इस्लामिक, उसके फीचर्स क्या होते हैं, डोम्स होते हैं, आर्चेस होते हैं, कौन से होते हैं, ठीक है, द रूरल के कौन कौन से रूलर्स थे, बाबर है, फिर हुमायूं आए, फिर अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगज़ेब, उन्होंने कौन सी बिल्डिंग्स अपनी बनाई, क्या उनके आइडियोलॉजीज थे, एंड वो सब डिस्कस करके आपको याद रखना होता है जस्ट इन द 1 to 1.5 hour सेशन विच इज़ देयर इन द क्लास. तो ये सारी चीज़ें आप करो, ठीक है. अगर आप सेल्फ प्रिपरेशन कर रहे हो, आप कोचिंग नहीं लेना चाहते, तो आप खुद से आपको ये सारे मटेरियल्स रेडी करने पड़ेंगे और फिर पढ़ना पड़ेगा. सो चॉइस इज ऑल योर्स दैट हाउ डू यू वॉन्ट टू प्रिपेयर, ठीक है. तो यही तरीका होता है प्रिपेयर करने का. आई होप दैट द हिस्ट्री ऑफ इंडियन आर्किटेक्चर टाइम लाइन इज क्लियर टू यू. एक ब्रीफ आपको क्लियर है, एक इंटरेस्ट आपकी जग चुकी होगी, आप की हाँ अब समझ आ गया कि इस तरीके से पढ़ना है, ठीक है. ये चीज़ आप कर लोगे एग्जामिनेशन में 110% यू विल क्रैक इट, ठीक है. देखो अब आप बोलोगे कि एग्जाम में ना क्वेश्चन आते हैं इंडियन आर्किटेक्चर के, 4-5 क्वेश्चन आते हैं. देखो गाइज, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड द क्वेश्चंस विच आर वेरी इजी, द 20-25 क्वेश्चन विच आर वेरी इजी, विच एवरीबडी इज अटेंडिंग और अटेम्प्टिंग राइट ऑल्सो. तो वहाँ पे आपके परसेंटाइल में डिफरेंस नहीं आएगा. इट डजेंट डिपेंड ऑन द मार्क्स. आपको क्या लगता है रैंक 1 to रैंक 100 में बहुत ज़्यादा मार्क्स का डिफरेंस होता है? नो, एक एक मार्क्स के पॉइंट मार्क्स के डिफरेंस में भी रैंक चेंज हो जाती है. So these 4-5 questions which you have prepared in the 4-5 classes and which you remember, which you go in the attempt in the exam, get it right, ये जो आपके 10 marks आप extra करके आते हो ना, यही आपकी rank 1 चली जाती है, ठीक है. तो it's very important to focus on the small topics and small details when it comes to NATA and JEE BARC examination. Now, if you talk about our courses, you can check out our website. हमारे बहुत सारे courses हैं and recently, अभी कल से ही हमारा new batch शुरू हुआ है. तो अभी हमारा next batch पता नहीं कब शुरू होगा, next month से पहले तो नहीं होने वाला है. तो नेक्स्ट मंथ अगर हमारा न्यू बैच शुरू होगा तब तक काफ़ी देर हो चुकी होगी फॉर स्टार्टिंग अ प्रिपरेशन. सो नाउ इज़ द टाइम गाइज, डोंट वेस्ट योर टाइम एंड स्टार्ट योर प्रिपरेशन फ्रॉम टुडे. अब ये मत बोलना कि बोर्ड्स हैं, अभी बोर्ड्स तो सबके हैं और सभी साइड बाय साइड प्रिपेयर कर रहे हैं. वो लोग आपसे बहुत आगे निकल चुके हैं, निकल जाएंगे. सो नाउ इट इज़ योर टाइम टू स्टार्ट योर प्रिपरेशन सो दैट कि आपसे बहुत आगे बहुत लोग ना निकल जाए एंड यू get your best marks. You know, you have the potential but aap usko use nahi kar rahe ho. What can be sadder than this, right? It's the saddest thing ever ki aapke paas potential hai, aap usko use nahi kar rahe ho aur aap abhi sirf board pe focus kar rahe ho. Aapko acha college nahi milega agar aap abhi se apni preparation start nahi karoge to, theek hai. So you can get all those things. We also have a special study material course in case you are a self learner, but self preparation karna is not easy guys, so it all depends on you. बैच अभी से स्टार्ट हुआ है. आप एक्सप्लोर करोगे तो आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगी कि कितने क्लासेस होने वाली हैं, कैसे कैसे होने वाली हैं, क्या क्या डिटेल्स हैं. एंड ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट थिंग दैट वी आर प्रोवाइडिंग फ्री करियर काउंसलिंग. काफ़ी बार ऐसा होता है ना कि हमें पता नहीं होता अबाउट आर्किटेक्चर एज अ करियर और अबाउट यू नो कि हम क्या हम लें या ना लें, नाटा के लिए कैसे प्रिपेयर करें. काफ़ी डाउट्स होते हैं दिमाग में जो आप कोरा पे पूछते हो, यूट्यूब पे सर्च करते हो, कहीं उसके आंसर्स प्रॉपर नहीं मिलते हैं. सो डोंट वरी गाइस, वी आर प्रोवाइडिंग फ्री करियर काउंसलिंग टू एवरी स्टूडेंट. अगर आप हमारे पास अप्रोच करोगे तो वी प्रोवाइड अ फ्री करियर काउंसलिंग टू एवरीबडी. सो हियर यू कैन सी आवर नंबर, यू कैन कॉल ऑन दिस नंबर, इट विल ऑल्सो बी विजिबल ऑन द स्क्रीन. सो यू कैन डायरेक्टली कॉल ऑन दिस नंबर एंड यू कैन आस्क योर डाउट्स एंड आई एम 100% श्योर कि आपको फुल क्लैरिटी मिल जाएगी अबाउट प्रिपरेशन. सो दैट वॉज इट फॉर टुडेज वीडियो. आई होप दैट यू लाइक द वीडियो एंड लर्न समथिंग फ्रॉम इट, गॉट सम कॉन्फिडेंस एंड लेट अस मीट इन द नेक्स्ट वीडियो विच इज गोइंग टू बी ऑन द वेस्टर्न आर्किटेक्चर. तो ठीक है गाइज, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं. बाय बाय.